ये इंसान रेलगाड़ी के इंजन के ऊपर चढ़कर वीडियो बना रहा है। इसको अपनी जान की कोई परवाह नहीं है। इसको देखकर बच्चे भी ऐसा करने को सोचेंगे जो बहुत ही भयानक है। लेकिन ये इंसान यहाँ तक पहुँचा कैसे? रेलवे पुलिस क्या कर रही थी? इसको ऊपर चढ़ने कैसे दिया? ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ हब भारत।